अब की बार पूरा देश कह रहा है अब की बार खड़गे जी भी कह रहे हैं एनडीए को तो 400 पार कर पाई के रहेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को 370 सीट अवश्य देगा। अब की बार 400 पार लोकसभा आज के घोषणा करिए दिलें भारत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी যেভাবে একেবারে ব্যঙ্গাত্মক ঢঙে কংগ্রেসকে ঠুকলেন আর লোকসভায় এনডিএ এবং বিজেপির নিজের আসন সংখ্যা ঘোষণা করলেন তাতে একেবারে আজকে তিনি যে দুর্দান্ত মেজাজে ছিলেন সেটা বলাই যায়। কিন্তু এটা ইম্পর্টেন্ট নয়। নরেন্দ্র মোদী ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী, বিজেপির নেতা, তিনি সংসদে দাঁড়িয়ে বলছেন বিজেপি একাই পাবে 370 সিট এবং এনডিএ পাবে 400, আব কি বার 400 পার মজা করে বলেছেন। সেটা আপনারা সমস্ত মেইনস্ট্রিম মিডিয়ায় পাবেন, ইউটিউবেও আপনারা এই ঘটনা দেখতে পাবেন। কিন্তু আমি যেটা আপনাদের দেখাবো সেটা কিন্তু এটার চেয়েও অনেক বেশি ইম্পর্টেন্ট। কি দেখাবো আমি আপনাদের? আমি আপনাদের দেখাবো যে এই প্রথমবার স্বাধীনতার এত বছর পরে এসেও এই প্রথমবার লোকসভায় যেভাবে জওহরলাল নেহরু এবং ইন্দিরা গান্ধীকে প্রমাণ তথ্য প্রমাণ দিয়ে একেবারে বেইজ্জত করে ছেড়ে দিলেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, তা ইতিহাসে আগে কোনোদিন দেখা যায়নি। কংগ্রেসের কিছু বলার নেই, কারণ নরেন্দ্র মোদী একেবারে তথ্য প্রমাণ কাগজ দিয়ে প্রমাণ করে দিয়েছেন জওহরলাল নেহরু এবং ইন্দিরা গান্ধীর দৃষ্টিতে এই ভারতবর্ষের মানুষের আসল রূপটা ঠিক কি ছিল। এই গুরুত্বপূর্ণ প্রতিবেদন শেষ অবধি দেখুন, না দেখলে কিন্তু অনেক কিছু মিস করবেন, কারণ এই ঘটনা, এই ভিডিও, মোদীর এই ভাষণ এই বাংলার কোন মেইনস্ট্রিম মিডিয়া, কোন ইউটিউব চ্যানেল আপনাদের দেখাবে না। এই প্রতিবেদন শেষ অবধি দেখুন। আমি মানব, দা নিউজ বাংলায় আপনাদের স্বাগত জানাচ্ছি। জওহরলাল নেহরু এবং ইন্দিরা গান্ধী মনে হয় না কখনো ভারতীয় লোকসভায় এই রকমের বেইজ্জত কোনোদিন হয়েছেন বলে। কংগ্রেসের আজকে মুখে একেবারে কথা বন্ধ হয়ে গেছে, কারণ নরেন্দ্র মোদী, বিজেপির নেতা, একেবারে তথ্য প্রমাণ দিয়ে উল্লেখ করে তিনি কংগ্রেসের ভান্ডা ফুড়ে দিয়েছেন একেবারে। ওই যে আড্ডায় আমরা বলি না পোল খুলে দিয়েছেন, সেরকম অবস্থা আজকে কংগ্রেসের। তবে সেটা দেখাবো, তার আগে আপনাদের দেখাবো ঠিক এই ভিডিওটা যেটাতে লোকসভায় আজকে নরেন্দ্র মোদী বলছেন যে বিজেপি কত আসন পাবে আর এনডিএ কত আসন পাবে, এটাই মোদীর গ্যারেন্টি, যেটা শুনে কংগ্রেসের একেবারে শিরদাঁড়া বেঁকে গেছে, ঘুম ছুটে যাবে আজকে রাতের পর থেকে। ঠিক কি বললেন নরেন্দ্র মোদী ছোট্ট করে আগে শুনে নিন। আব কি বার পুরা দেশ কে রা হ্যায়, আব কি বার খড়গে জি ভি কে রে হ্যায়, লেকিন অধ্যক্ষ জি মে আম তৌর পর ই আঁকড়ে আঁকড়ে কে চক্কর মে নহীঁ পড়তা, लेकिन मैं देख रहा हूं देश का मिजाज, एनडीए को तो 400 पार कर पाई के रहेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को 370 सीट अवश्य देगा, बीजेपी को 370 सीट और एनडीए को 400 पार। आज सोमवार जवाबी भाषण है लोकसभा, একেবারে প্রথম থেকে কংগ্রেসকে ধারাবাহিক আক্রমণ করে গেছে, কাউকে বাদ দেননি। অধীর চৌধুরী থেকে শুরু করে রাহুল গান্ধী থেকে শুরু করে প্রত্যেককে একেবারে তথ্য প্রমাণ দিয়ে আক্রমণ করেছেন। কংগ্রেসের কিছু বলার ছিল না, কিন্তু সবচেয়ে উল্লেখযোগ্য যেটা, জওহরলাল নেহরু এবং তার মেয়ে ইন্দিরা গান্ধীকে যেভাবে তিনি কংগ্রেসের এতগুলো লোকসভার সাংসদদের সামনে বেইজ্জত করলেন সেটা ভারতীয় লোকসভায় আগে কোনোদিন ঘটেছিল বলে আমার অন্তত জানা নেই। ভনিতা না করে সরাসরি চলে যাই নরেন্দ্র মোদীর সেই ভাষণে, যেখানে তিনি এই ভারতের মানুষকে জওহরলাল নেহরু এবং ইন্দিরা গান্ধীর স্বরূপ তথ্য প্রমাণ সহ চেনানোর চেষ্টা করলেন নরেন্দ্র মোদী। শুনুন আপনারা। কংগ্রেস কি যে মানসিকতা হিসকা দেশ তো বহু নুকসান হুয়া, কংগ্রেস নে দেশ কে সামর্থ্য পর कभी भी विश्वास नहीं किया। वे अपने आप को शासक मानते रहे,
और जनता जनार्दन को हमेशा कबूतर आंकते गए, छोटा आंकते गए। आदरणीय अध्यक्ष जी, देश के नागरिकों के लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूं, मैं नाम बोलते ही उनको जरा चुभन होगी, लेकिन 15 अगस्त लाल किले से प्रधानमंत्री नेहरू ने जो कहा था वो मैं जरा पढ़ता हूं। लाल किले से भारत के प्रथम प्रधानमंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूं, नेहरू जी ने। उन्होंने कहा था, हिंदुस्तान में काफी मेहनत करने की आदत आम तौर से नहीं है, हम इतना काम नहीं करते जितना कि यूरोप वाले या जापान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं। ये नेहरू जी लाल किले से बोल रहे हैं। यह न समझिए, यह न समझिए कि वक्त, यह न समझिए कि वह कौमें, ये न समझिए कि वह कौमें कोई जादू से खुशहाल हो गई, वो मेहनत से हुई है और अक्ल से हुई है। ये उनको सर्टिफिकेट दे रहे हैं, भारत के लोगों को नीचा दिखा रहे हैं। यानी नेहरू जी की भारतीयों के प्रति सोच थी कि भारतीय आलसी है, नेहरू जी की भारतीयों के लिए सोच थी कि भारतीय कम अक्ल के लोग होते हैं। और आदरणीय अध्यक्ष जी, इंदिरा जी की सोच भी उससे ज्यादा अलग नहीं थी। इंदिरा जी ने जो लाल किले से 15 अगस्त को कहा था, लाल किले से 15 अगस्त को इंदिरा जी ने कहा था, दुर्भाग्यवश हमारी आदत ये है कि जब कोई शुभ काम पूरा होने को होता है तो हम आत्मतुष्टि की भावना से ग्रस्त हो जाते हैं, और जब कोई कठिनाई आ जाती है तो हम ना उम्मीद हो जाते हैं। कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट्र ने ही पराजय भावना को अपना लिया है। आज कांग्रेस के लोगों को देख करके लगता है कि इंदिरा जी भले देश के लोगों का आकलन सही न कर पाए, लेकिन कांग्रेस का एकदम सटीक आकलन उन्होंने किया। कांग्रेस के शाही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसा ही समझते थे, उनके विषय में ऐसे ही थे। एकदम हेसे खेले आगामी लोकसभा बीजेपी कतगुलो आसन पाबे परिष्कार घोषणा कर दिए। कांग्रेसের घूम उड़े গেছে, একের পর এক সমালোচনায় বিদ্ধ করেছেন নেহেরু এবং ইন্দিরা গান্ধীকে। এখনো শেষ হয়নি, এবার দেখুন বাপ্পেটিকে ঠিক কিভাবে আজকে তুলোধনা করে দিলেন নরেন্দ্র মোদী। শুনুন আপনারা। ইতিহাস গওয়া হয়, জব ভি কংগ্রেস আতি হ্যায় মহঙ্গাই লাতি হ্যায়। मैं कुछ वक्तव्य इस सदन में आज कहना चाहता हूं, और किसी की आलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हूं, लेकिन हो सकता है कि हमारी बात जो समझ नहीं पाते हैं वो अपने लोगों की बात को समझने का प्रयास करेंगे। कहा गया था कभी
और किसने कहा था वो मैं बाद में कहूंगा। हर चीज की कीमत बढ़ जाने की वजह से मुसीबत फैली है, आम जनता उनमें फंसी है, ये स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट किसका है? ये कहा था हमारे पंडित नेहरू जी ने, लाल किले से कहा था उस समय। हर चीज की कीमत बढ़ जाने की वजह से मुसीबत फैली है, आम जनता उनमें फंसी है, ये उस समय की बात है। उन्होंने माना था लाल किले से, चारों तरफ महंगाई बढ़ी है। अब इस वक्तव्य के 10 साल के बाद, नेहरू जी के इस वक्तव्य के 10 साल के बाद एक और वक्त का कोट आपके सामने रखता हूं। आप लोग, मैं कोट बता रहा हूं, आप लोग आजकल भी कुछ दिक्कतों में हैं, परेशानियों में हैं, महंगाई की वजह से कुछ तो लाचारी है, पूरी तौर से काबू की बात नहीं हो पा रही हमारे इस समय में, हालांकि वो काबू में आएगी। 10 साल के बाद भी महंगाई के यही गीत कहे गए थे, और ये किसने कहा था फिर से? ये नेहरू जी ने कहा था उन्हीं के कार्यकाल में, तब देश का पीएम रहते उन्होंने 12 साल हो चुके थे, लेकिन हर बार महंगाई कंट्रोल में नहीं आ रही है, महंगाई के कारण आपको मुसीबत हो रही है, इसी के गीत गाते रहे थे। आदरणीय अध्यक्ष जी, अब मैं एक और भाषण का हिस्सा पढ़ रहा हूं। जब देश आगे बढ़ता है तो कुछ हद तक कीमतें भी बढ़ती हैं। हमको ये भी देखना है कि जो भी आवश्यक वस्तु है उनकी कीमत को कैसे थामे। ये किसने कहा था? इंदिरा गांधी जी ने कहा था 1974 में, जब देश में सारे उन्होंने दरवाजे ताले लगा दिए थे, लोगों को जेल में बंद कर दिया था, 30% महंगाई थी, 30%। आदरणीय अध्यक्ष जी, अपने भाषण में यहां तक कहा गया था, क्या कहा था आप चौंक जाएंगे? उन्होंने कहा था अगर जमीन न हो, यानी कुछ पैदावार के लिए जमीन न हो, तो अपने गमले और कनस्तर में सब्जी उगा लें। ये ऐसी सलाहें उच्च पद पर बैठे हुए लोग दिया करते थे। जब देश में महंगाई को लेकर के दो गाने सुपरहिट हुए थे हमारे देश में, घर घर गाए जाते थे, एक महंगाई मार गई और दूसरा महंगाई डायन खाए जा, डायन खाए जा था। और ये दोनों गाने कांग्रेस के शासनकाल में आए। राहुल गांधी के बोललेन कांग्रेस एक ही प्रोडक्ट बार बार लॉन्च करे दोकाने ताला झुलिए देवार समय एसे गेछे। अधीर चौधरी के बोललेन देखुन कि अवस्था, पार्टीर एकटा परिवारेर दलगत अनुदास हये थाकते होच्छे। आर कांग्रेस के जेभावे वाक्यबाणे तिनि विध्वस्त करलेन एबं तारपरे घोषणा करे दिलेन जे एबार बीजेपी 370 आसन पाबे এবং এনডিএ 400 আসন পাবে, এটাই নাকি মোদির গ্যারান্টি। আর এই মোদির গ্যারান্টি লোকসভায় শুনে আইএনডিআই এর জোট, যদি আদৌ জোটের এখন আর কোনো অস্তিত্ব নেই, সেই জোটের প্রতিটি মাথারই আজকে রাতের পর থেকে ঘুম উড়ে যাবে, সেটা আর বলার অপেক্ষা রাখে। আপনারা কি বলেন? আপনাদের মূল্যবান এবং গুরুত্বপূর্ণ মতামত জানান দ্য নিউজ বাংলার কমেন্ট সেকশনে, আর দেখতে থাকুন দ্য নিউজ বাংলা। আমরা এই ধরনের কোনো খবরই চেপে রাখতে দেব না।